तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे स्प्लेंडर प्रो विदाउट सेल्फ इंजन फुल फिटिंग के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले जो इसका ये गियर बक्स होता है इसको फिट करेंगे, इसकी वाशलें लगाएंगे, इसकी ग्लारीस लगाएंगे और उसके बाद में जो हमारी किक शाफ्ट होती है किक शाफ्ट लगाएंगे और किक शाफ्ट की जो वाशल होती है उसको लगाएंगे। उसके बाद में जो हमारी क्रैंक होती है दोस्तों, इसमें इस बाइक में जो था हमारी क्रैंक भी ख़राब हो गई थी, यानी कि उसके जो दो बैरिंग होते हैं लेफ्ट राइट दोनों साइडों में, वो दोनों ही इसके बैरिंग ख़राब हो गए थे। तो इसके दोनों बैरिंग हमने चेंज कराए हैं। और जो हमारी असेंबली रोड होती है और मैकेनिक भाई उसको कनेक्टर रोड भी बोलते हैं, वो भी हमने इसके अंदर नई डलाई है। नई पिस्टन डलाएंगे, नया प्राइमर गियर डलाएंगे और नई क्लच पेड है, नई बाल सीलें, टाइमिंग चेन, रोले फूले, ये सब इसके अंदर हम आज नया डालने वाले हैं। और हमारी बाइक की जो साउंड है वो मस्त हो जाएगी, एकदम स्मूथ चलने लगेगी। तो दोस्तों अगर आपकी बाइक में इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, जैसे पिकअप ना देना, टाइमिंग चेन साउंड करना और भी कोई भी प्रॉब्लम, तो हमें कमेंट करें, उसके ऊपर हम वीडियो निकालेंगे। अगर दोस्तों अपनी बाइक में हमारे द्वारा काम कराना है तो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप उस पर संपर्क कर सकते हैं और हमारे द्वारा अपनी बाइक में काम करा सकते हैं। तो दोस्तों बाइक की जिस पार्ट में साउंड होता है हमें वही साउंड कैच करके हमें वही पार्ट खोलने होते हैं और अपनी बाइक की जो हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं उसको दूर करते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल अकबर बाइक डॉक्टर पर दोस्तों नए हैं तो चैनल को कर लेना है प्लीज़ सब्सक्राइब, और जो घंटी का निशान होता है दोस्तों उसको कर देना है आपको ऑल पे सेट, ताकि हम नई वीडियो दोस्तों जब भी डालेंगे सबसे पहले आपके पास आ जाएगी, आपको मिल जाएगी और आप उस वीडियो को देख करके अपनी बाइक की प्रॉब्लम्स को करवा सकते हैं सोल्व। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगे हमें प्यारा से एक छोटा सा कर देना है कमेंट, और वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगे तो कर देना लाइक। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, तभी हमें कमेंट करना है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबी ना करते हुए इसको जल्दी से इंजन जो होता है हमारा फिट करते हैं और आपको दिखाते हैं।